Good morning, students. Look at the different pictures which I am showing you. Can you see a girl? And she is not feeling well. And she wrapped herself in a blanket. Now look at this boy. He is also sick. And that blowing his nose with a tissue. Now look at this girl. A sneezing little girl blowing her nose with a handkerchief. And look at this boy. Young boy standing up with a blanket wrapping around them. So from all these pictures, now I hope you all understand today's topic which I am going to teach you, and that is when I am sick. So let's start the topic. Today I feel great, but last week I was sick. I knew I was sick because my throat hurt and I coughed a lot. आज मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ, but last week I was sick. Sick mean बीमार था. मैं बीमार था. मैं जानता हूँ कि मैं क्यों बीमार था, क्योंकि मेरे गले में दर्द हो रहा था and I coughed a lot, और मुझे बहुत खांसी आ रही थी. Okay? You may be sick if your throat feels itchy and you cough a lot. आप बीमार हो सकते हो अगर आपके गले में इरिटेशन हो रही है या दर्द हो रहा है और आप बहुत ज़्यादा खांसी कर रहे हो. इफ़ यू आर स्नीजिंग ए लॉट, स्नीजिंग मीन छींके आना. अगर आपको बार बार बहुत छींके आ रही हैं और यू हैव ए रनी नोज और आपका नाक बह रहा है, दैट मीन्स यू हैव ए कोल्ड. इसका मतलब क्या है बेटा, आपको ठंड लगी हुई है. इफ़ योर फोरहेड फील्स वार्म and you have a high temperature, that called having a fever. अगर आपका माथा गर्म है और पूरी बॉडी बेटे आपको गर्म लग रही है और आपको लग रहा है कि हमारा टेम्परेचर बढ़ रहा है, हम गर्म ज़्यादा हो रहा है, it means you have a fever. You can measure your temperature through the thermometer. आप अपना टेम्परेचर किससे नापते हैं बेटा? आप सबके घर में होता है थर्मामीटर, जिससे हमें पता चलता है कि हमें टेम्परेचर है, बुखार है या नहीं. When we are sick, जब हम बीमार होते हैं, it is the best to stay at home and have rest. सबसे बढ़िया जो काम है वो क्या है बेटे, अगर आप बीमार हो तो आप घर पे रहिए, घूमिए मत इधर उधर और रेस्ट कीजिए. So avoid the fast food like Maggie, noodles, burger, pizza. When you are sick, avoid the fast food and what you will take? You will take healthy food like fruits, vegetables, dalia, khichdi, light things you have to eat. Take medicines and eat simple food. Okay, आपको medicine लेनी है और क्या खाना है? बिल्कुल simple food खाना है. Always use tissue paper to sneeze or blow your nose. You can look at this picture. The boy is using the tissue paper to sneeze or blow nose. अगर आपको छींक आई है तो भी आपको आगे टिश्यू पेपर रखना है, और अगर आपको अपना नोज़ ब्लो करना है तो भी आपको बेटे क्या यूज़ करना है? टिश्यू पेपर. देन You throw this tissue paper in the dustbin and always wash your hand afterward. उसके बाद आपको क्या धोने हैं बेटे? हाथ. You have to wash your hands positively. Now come to question answer. How can you tell if you have a fever? Of course, अगर आपकी body ache, पूरी body में दर्द हो रही है, headache, अगर आपके सिर में दर्द हो रही है, और you feel weak, then you can say कि मुझे fever है. These are the common symptoms of fever. What should you do if you fall sick? अगर आप बीमार होगे तो आप क्या करोगे? Take medicines and take rest. Avoid junk food. और junk food बिल्कुल नहीं खाना. Question number 3. What should you do when you have to sneeze or cough? अगर आपको छींके आ रही हैं और आपको खांसी आ रही है तो आपको क्या करना चाहिए? Number 1. Cover your mouth and nose with a tissue. ठीक है बेटे, आपको टिश्यू से उसको कवर करना चाहिए. Eat healthy diet and take plenty of rest. बहुत सारा आराम करना चाहिए. Understand? So I will send these question answer in the form of PDF to you so that you can write in your notebook. Now come to next page. Now come to new topic and the topic is my home. Look at the picture. You can see here family. Okay? Grandfather, grandmother, father, mother and brother sister. There is a no place like home. घर जैसा कुछ नहीं होता बेटे. सबसे प्यारा क्या होता है? हमारा घर. सो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक. व्हाट थिंग्स डू यू थिंक आर नीडेड टू हैव ए हैप्पी होम? इज योर होम ए हैप्पी वन?
आपको ऐसी कौन सी चीज़ें करनी है जिससे आपको लगे कि हमारा घर हैप्पी होम बन गया। वट इज़ द मीनिंग ऑफ हैप्पी होम? हैप्पी होम मतलब बेटे वो घर जहाँ झगड़ा ना हो, एक दूसरे की केयर करते हो, रिस्पेक्ट करते हो, एक दूसरे का कहना मानते हो, दैट इज़ कॉल्ड हैप्पी होम। एंड लेट स्टार्ट नंबर वन, ऑलवेज केयर अबाउट ईच अदर, एक दूसरे का ख्याल रखें। ऑलवेज लिसन एंड हेल्प ईच अदर आउट, अपने बड़ों की बातें सुने, अपने छोटों की भी बातें सुने, और अगर उनको किसी चीज़ में आपकी मदद की ज़रूरत है तो ज़रूर उनकी हेल्प कीजिए। नाउ इज़ योर होम ए हैप्पी वन? यस, माय होम इज़ हैप्पी वन। नाउ कम टू नेक्स्ट। व्हेन मॉम डैड रिटर्न फ्रॉम वर्क आई फील, आंसर इज़ आई फील वेरी हैप्पी टू सी देम। हर कोई खुश होता है जब मम्मी पापा घर पे आते हैं, तो एवरीवन फील हैप्पी। आई हेल्प देम, मैं उनकी मदद कैसे करूँ? नंबर वन, बाय हेल्पिंग माई मदर इन किचन, किचन में छोटे छोटे कामों में आप मम्मी की मदद कर सकते हो। नंबर टू, बाय हेल्पिंग माई सिबलिंग्स इन स्टडी, द मीनिंग ऑफ सिबलिंग मीन ब्रदर सिस्टर्स, आप उनको पढ़ाई में उनकी मदद कर सकते हो। वी स्पेंड द इवनिंग टुगेदर डूइंग, आप शाम कैसे बता अपनी कैसे स्पेंड कर सकते हो टुगेदर, बाय प्लेइंग लूडो, गोइंग टू पार्क, ओके। एंड ऑन संडे हॉलीडेज वी वॉचिंग मूवी टुगेदर, ईटिंग स्पेशल फूड और प्लेइंग गेम्स। ओके बेटा, नाउ यू अंडरस्टैंड द टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास, सो आई विल सेंड दिस PDF टू यू सो दैट यू कैन राइट ऑल द आंसर्स इन योर नोटबुक। ओके, गुड बाय।